Welcome back guys, this video is of yesterday night. These puppies are now 6 weeks old. Guys, in this video you can see my brother is playing with Lucy's female pup. I named her Lily. She is very active. I was recording them playing and suddenly Lucy heard something outside our house and started to act strange. And this is her pup. He is also alert. You can see that she wants me to open the door and making herself look bigger. गाइस, मैं दरवाज़ा इसलिए नहीं खोल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है वो कोई स्ट्रीट डॉग या कैट होगी। लूसी अक्सर ही रात को ऐसे एक्टिव हो जाती है और इस समय ये पपी के साथ है, इसीलिए उनको प्रोटेक्ट करने के लिए भी ऐसा बिहेव करती है। गाइस, ये लूसी के दोनों पप्स हैं, लिली और लियो। ये लिली जो है लियो की पूंछ पकड़ के खींच रही है। गाइस, ये बहुत ज़्यादा बदमाश है और अब लूसी भी शांत होकर बैठ गई है, तो ये लोग फिर से खेलने लगे हैं। मैं इसको रोकता हूँ पर ये मानती नहीं है। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।